Hello friends, so today's video will be about primer designing. Before going to primer designing, we must know what is a primer. Primer is basically an oligonucleotide sequence which is used in a polymerase chain reaction for making multiple copies of DNA. Suppose, let me show you with an example. Like this is the existing DNA. It is a double-stranded DNA. And during PCR, first step is the cleaving of the strands of double-stranded DNA into single-stranded DNA. Now the second step, or you can say a step in the middle of the PCR process, is we attach primers. So a particular primer will be attached on this side, a particular primer will be attached on this side. So basically primer is nothing but a sequence jahan se aapka DNA replication, DNA polymerase shuru karega, because DNA polymerase cannot work without the primer. Okay, so let's continue to the next slide. Okay, so what are the characteristics of a good primer? The first characteristic of a good primer is it must be unique. What do you mean by uniqueness? Uniqueness is basically, suppose you have designed a primer which is having sequence ATGC. All right. Suppose you create a primer which is A T G C. This is the forward primer. Alright. So uniqueness ka matlab kya hai? Ki it should bind only to a particular site on a DNA. Suppose this is the DNA sequence and this is the part which we want to amplify. So this primer should be only be able to bind to this sequence. Yahan is aisa na ho ki wo yahan pe bind kar jaye ya yahan pe bind kar jaye. Usse kya hoga, agar wo is sequence ke alawa kahin aur bind karega to wo non specific aapki DNA ki multiplication ho jayegi. Aapko to chahiye tha sirf itne wala part, but usko wo agar yahan pe attach ho jayega iske alawa to wo ye wala part ko bhi polymerize kar dega. To we don't need that polymerization. To this is the uniqueness. Only one target site in the template DNA. Okay, so second property is should be length, should be at least 18 base pair to ensure uniqueness. Ab length se kya farak padta hai? Length se farak padta hai ki agar jitni zyada primer ki length hogi wo uski melting temperature aur uniqueness pe effect karta hai. The longer the primer, the more chance that it's unique. Kyunki agar aapka jitna lamba primer hoga usme sequence of bases ka jo sequence hoga ATGC, koi bhi sequence agar aapka hai, it वो DNA में मिलने की probability उसकी reduce हो जाती है कि same sequence आपका DNA में भी कहीं और जगह मिल जाए. So the length is directly जितना ज़्यादा लंबा होगा उतना ज़्यादा उसकी uniqueness बढ़ जाएगी. और the longer the primer, the higher melting और annealing temperature. क्या होगा, क्योंकि जितना लंबा आपका primer होगा, आपका primer मान लीजिए 20 base pair का है, एक primer आपका 20 base pairs का है, एक primer आपका consider कीजिए कि 10 base pairs का है. Alright, तो अब इन दोनों में अलग-अलग GC content होगा, लेकिन फिर भी क्या होगा कि जो जितनी energy आपको 20 base pairs के bonds को तोड़ने के लिए चाहिए, वो 10 base pairs से हमेशा ज़्यादा होगी. कोई exception हो सकती है जिसमें अगर 10 में अगर आपका हो सकता है कि GC content ज़्यादा हो और 20 में आपका GC content कम हो, तो उस केस में possible है, but generally 99% cases में ऐसा नहीं होगा. ऐसा हमेशा ये होगा कि जितनी energy आपको 20 base pairs के annealing के लिए चाहिए, उससे कम ही चाहिएगी आपको 10 के लिए. ठीक है, एक और जो point है, it should be at least
18 बेस पेयर टू एंश्योर यूनिकनेस का मतलब क्या है कि 18 बेस पेयर का वैसे तो रेंज होती है आपकी 18 टू 25 या 26 और यू कैन से 15 टू 25 एक अप्रॉक्सीमेट रेंज होती है, बट जो जितने ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं प्राइमर सिंथेसाइज करने के बाद प्राइमर उसके बाद प्राइमर को जब हम पीसीआर चलाते हैं उनसे तो एक जो अच्छी नंबर जो आइडेंटिफाई किया गया है बाय रिसर्च वो इज 18 बेस पेयर। उसके बाद नेक्स्ट है आपका मेल्टिंग टेम्परेचर। मेल्टिंग टेम्परेचर से क्या मतलब है, मेल्टिंग टेम्परेचर आपका वो टेम्परेचर है द टेम्परेचर एट विच हाफ ऑफ द डीएनए स्ट्रैंड्स आर सिंगल स्ट्रैंडेड एंड हाफ आर डबल स्ट्रैंडेड। अब इससे क्या मतलब है, इससे मतलब ये है कि अगर आपका डीएनए कोई है वो आपका ये समझ लीजिए आपका ये डीएनए है, ये डीएनए का डबल स्ट्रैंडेड मॉलिक्यूल है। अब मेल्टिंग टेम्परेचर वो टेम्परेचर है जब आपका आधा डीएनए के बॉन्ड्स टूट चुके हैं, ये वाले बॉन्ड्स जो थे ये अब बॉन्ड्स नहीं रहे हैं और ये वाले बॉन्ड्स अभी हैं, तो दिस इज़ द मेल्टिंग टेम्परेचर और टीएम। अब जितना ज़्यादा जीसी कंटेंट ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा टेम्परेचर टीएम ज़्यादा होगा क्योंकि उतने ज़्यादा उसको हाइड्रोजन बॉन्ड्स होंगे, क्योंकि वी ऑल नो जी और सी के बीच में आपके 3 हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं और ए और टी के बीच में आपके 2 हाइड्रोजन बॉन्ड्स है, तो जितना ज़्यादा जीसी का कंटेंट होगा उतने ज़्यादा उसको तोड़ने में टेम्परेचर ज़्यादा लगेगा। उसके बाद नेक्स्ट में है कि अब वी हैव अब नेक्स्ट है कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं गुड प्राइमर की, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ गुड प्राइमर। सबसे पहली है आपकी इट शुड कंटेन एटलीस्ट और इन द रेंज ऑफ 18 टू 24 बेस पेयर, ठीक है। उसके बाद उसका जीसी कंटेंट 40-60% के बीच में होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका ज़्यादा प्राइम ज़्यादा आपका 60% से ज़्यादा हो जाएगा तो ज़्यादा टेम्परेचर लगेगा, अगर ज़्यादा टेम्परेचर होगा एनिलिंग टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो वो आपके ओवरऑल पीसीआर के एम्पलीफिकेशन को इनिबिशन करता है, ठीक है। उसके बाद जीसी और एटी का डिस्ट्रीब्यूशन अप्रॉक्सीमेटली सेम सा होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होगा कि ज़्यादा नहीं होना चाहिए बिकॉज वो हमने पॉइंट कवर कर ही दिया, अगर आप 50% लेकर चल रहे हैं जीसी कंटेंट तो दूसरा 50% आपका ऑटोमेटिकली ईटी का होगा। और टीएम जो आपका रिलिंग टेम्परेचर है उसकी रेंज भी हमेशा 55-65 के बीच में ही होनी चाहिए, अदर इससे ऊपर या ज़्यादा होने पे आपका पीसीआर के एम्पलीफिकेशन प्रोडक्ट में प्रॉब्लम्स आती हैं। ये आपका जो लास्ट पॉइंट है ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, नो इंटरनल सेकेंडरी स्ट्रक्चर। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि जब आप 2 प्राइमर सिंथेसाइज करते हैं या यू हैव अ फॉरवर्ड प्राइमर और अ रिवर्स प्राइमर, तो कभी कभी क्या होता है इफ़ दे आर इन एक्सेस क्वांटिटी इन द पीसीआर मास्टर मिक्स तो वो कभी कभी आपस में बाइंड कर जाते हैं। जैसे आपने ये प्राइमर्स बनाए आपने प्राइमर बनाया है, ये फॉरवर्ड प्राइमर है और ये रिवर्स प्राइमर है, ठीक है। अब क्योंकि ये फॉरवर्ड प्राइमर बना होगा इस वाले स्ट्रैंड के लिए और ये रिवर्स प्राइमर बना होगा इस वाले स्ट्रैंड के लिए, तो ये फॉरवर्ड प्राइमर और रिवर्स प्राइमर भी आपस में कंपैटिबल है। कंपैटिबल मतलब ये दोनों आपस में बाइंड कर सकते हैं, इनका सीक्वेंस भी आपका कॉम्प्लीमेंट्री होता है। तो कभी कभी क्या होता है कि डीएनए में अगर आपके पीसा के मास्टर मिक्स में आपका जो है डीएनए का कॉन्सेंट्रेशन कम रह गया है कंपैरिजन टू पीसीआर के प्राइमर्स के कॉन्सेंट्रेशन में, तो कभी कभी क्या होता है कि ये फॉरवर्ड प्राइमर और रिवर्स प्राइमर आपस में बाइंड कर जाते हैं और वो एक ऐसा स्ट्रक्चर बना देते हैं। तो ये क्या होगा, ये अब आपका इससे क्या होगा कि अब ये जो प्राइमर जहाँ पे आपको डीएनए पर अटैच होने थे वहाँ पे अटैच नहीं हुए, वो आपस में अटैच हो गए हैं, तो वो आपस में एक स्ट्रक्चर बना देंगे जिससे आपका डीएनए की एम्प्लीफिकेशन तो होगी नहीं, ये सिर्फ फॉरवर्ड प्राइमर और रिवर्स प्राइमर आपस में बाइंड होकर जब आप इनका पीसीआर चलाने के बाद इनका जेल रिजल्ट देखेंगे तो वो आपको सिर्फ फॉरवर्ड प्राइमर रिवर्स प्राइमर डाइमर बोलते हैं इनको, फॉरवर्ड प्राइमर रिवर्स प्राइमर के डाइमर्स वो आपको दिखाई देंगे। कुछ चीज़ें और हैं इसमें प्राइमर के लिए, प्राइमर जो का जो आपने पेयर बनाया है फॉरवर्ड प्राइमर रिवर्स प्राइमर का, उनका जो मेल्टिंग टेम्परेचर है दैट शुड नॉट वेरी, मतलब 5 डिग्री से ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए ऑन अ प्रैक्टिकल बेसिस, लेकिन थ्योरी क्या कहती है कि वो 2 या 3 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा डिफरेंस उनमें होना नहीं चाहिए।
उसका क्या बताया, नो सिग्निफिकेंट कॉम्प्लीमेंट्री पर्टिकुलरली नॉट इन द थ्री प्राइम एंड। ये भी वही कह रहे जो भी मैंने आपको बताया कि ये दो फॉरवर्ड प्राइमर और रिवर्स प्राइमर जो हैं आपके, इनके इनमें जो है कॉम्प्लीमेंटेरिटी नहीं होनी चाहिए, यानी कि ये सीक्वेंस इनका ऐसा नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे अगर ए है ए टी है तो यहाँ पर आपका टी ए आ गया, ठीक है, तो क्या होगा ये दोनों बाइंड कर जाएंगे। मतलब दो या तीन बेसिस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जब आपका 18 बेस पेयर का कोई प्राइमर होगा तो उसमें से दो या तीन बेस पेयर ही आप कैसे होने चाहिए जो मिलते हो, जो कॉम्प्लीमेंट्री शो कर रहे हैं, बाकी उससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। उससे उससे क्या होगा कि आप डायमर प्राइमर डायमर फॉर्मेशन की अवॉइड कर रहे हैं। ये एक फॉर्मूला है मेल्टिंग टेम्परेचर निकालने का। मेल्टिंग टेम्परेचर अगर आपका जीसी कंटेंट, सॉरी अगर आपका बेस पेयर जो है वो 13 बेस पेयर्स हैं या शॉर्टर देन 13 बेस पेयर्स हैं, तो उसका फॉर्मूला है आपका 2 इंटू ए प्लस टी प्लस 4 इंटू जी प्लस सी। अब इसमें ए प्लस टी का मतलब क्या है, ए यानी कि ए कितनी बार आया है, यानी कि नंबर ऑफ टाइम्स ए इज प्रेजेंट, नंबर ऑफ टाइम टी इज प्रेजेंट एंड नंबर ऑफ टाइम ऑफ जी इज प्रेजेंट एंड नंबर ऑफ टाइम ऑफ सी इज प्रेजेंट। ये तो है फॉर्मूला जब आपके बेस पेयर जो आपने प्राइमर डिजाइन किया है उसका बेस पेयर का लेंथ जो है वो 13 बेस पेयर से कम है। अगर आपके 13 बेस पेयर से ज्यादा है तो उसका फॉर्मूला ये है 64.9 प्लस 41 इंटू जी प्लस सी माइनस 16.4 डिवाइडेड बाई ए प्लस टी प्लस जी प्लस सी। अब ये थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन है कि प्राइमर डिजाइनिंग करते कैसे हैं। अभी वी विल गो ऑन द टूल्स विच वी यूज फॉर प्राइमर डिजाइनिंग, बट फिलहाल एक मैं थ्योरी आपको बता देता हूँ कि होता कैसे है। ये कंसिडर कीजिए आपका, ये आपका जो है एक सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए, ये इसका दूसरा स्ट्रैंड है नीचे वाला जो रेड कलर में है। दिस इज गोइंग फ्रॉम 5 प्राइम टू 3 प्राइम, दिस इज गोइंग फ्रॉम 3 प्राइम टू 5 प्राइम, ठीक है। अब जो हमें प्राइमर जो डिजाइन करना है वो इसके लिए फॉरवर्ड डिजाइन करना है और इसके लिए हमें रिवर्स डिजाइन करना है। क्योंकि क्यों करना है ऐसा, क्योंकि हमेशा जो डीएनए पॉलीमरेज है वो डीएनए पॉलीमरेज सिंथेसिस कहां से करता है, वो करता है 5 प्राइम टू 3 प्राइम। तो अगर हम इस ऊपर वाले स्ट्रैंड के लिए यहां से सिंथेसाइज करेंगे तो ये तो 3 प्राइम हो गया, तो वो डीएनए पॉलीमरेज अटैच ही नहीं होगा इस साइड पे। तो इसलिए जो ऊपर जो 5 प्राइम से 3 प्राइम वाला एंड है उसके लिए हमें जो प्राइमर सिंथेसाइज करना है वो 5 प्राइम से 3 प्राइम पे होगा, और जो 3 प्राइम से 5 प्राइम वाला है उसके लिए भी 5 प्राइम टू 3 प्राइम होगा। तो अब देखो करना कैसे है, अगर इस वाले ऊपर वाले स्टैंड की बात करें हम, तो इसके लिए हमने सिंथेसाइज किया जी ए टी, ये इसके अब डायरेक्टली अपोजिट जो कॉम्प्लीमेंट्री बेस है, सी के लिए जी आ गया, टी के लिए ए आ गया, ए के लिए टी आ गया, सी के लिए जी आ गया, ऐसे ऐसे करके हमने ये बना दिया। इट इज़ अप्रॉक्सीमेटली 20 बेस पेयर, मैंने गिना नहीं है, बट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ऐसे अप्रॉक्सीमेटली 20 बेस पे है। और उसके बाद ये आपका डीएनए पॉलीमरेज आ जाएगा और यहाँ पे आपके अटैच हो जाएगा, उसके बाद ये अपने सिंथेसिस कर सकता है। दूसरे के लिए आपका भी इसको भी आपको अप्रॉक्सीमेटली 18 या 20 के बीच में रखना है, हमने यहाँ पे 20 से शुरू किया था, बट देखो क्या हुआ है, यहाँ पे सी के लिए जी आ गया कॉम्प्लीमेंट्री बेस पे ऐसे सिंथेसाइज करें तो, लेकिन यहाँ पे अब ये काउंट करना, देखो हुआ कितने हैं यहाँ पे बेसिस, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, अब यहाँ पे 19 हुए हैं, ठीक है, लेकिन और यहाँ पे है 20। लेकिन अब इसमें एक चीज हमें जो ऐड करने वाली है यहाँ पे, जो हमारा ये हमेशा हमारी कोशिश रहती है कि जो लास्ट है जो थ्री प्राइम एंड है वो हमेशा जीसी का पेयर है, ए टी का पेयर ना रहे, क्योंकि जीसी के मतलब रीजन सेम है कि जीसी और जीसी में आपके 3 बॉन्ड्स हैं और आपके ए टी में आपके 2 बॉन्ड्स हैं। तो हम ये यहाँ पे एक जी और सी का जो प्राइमर है जीसी का एक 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 एक, एक, एक एक्स्ट्रा जो है इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पे हम इसको और टी तो टी आ गया, ये टी आ गया, ये आपका सी आ गया, तो ये इसको ऐसे
एक्सटेंड करेंगे हम आपके। तो उसके बाद नॉर्मली डीएनए पॉलीमरेज आके अटैच होगा, जस्ट फॉर रिप्रेजेंटेशन दिखाया मैंने, और इसके बाद ये 5' to 3' आपकी सिंथेसिस करेगा। अब इसमें जो एक नोट करने वाली बात ये है, जब हम लोग प्राइमर डिजाइनिंग, ये तो हमने प्राइमर डिजाइनिंग कर दी है, अब जब हम किसी कंपनी को प्राइमर डिजाइन सिंथेसिस के लिए देंगे तो हमें उसको देना कैसे है। हम अगर देखो ये वाला प्राइमर तो चल जाएगा क्योंकि दिस प्राइमर इज स्टार्टिंग फ्रॉम 5' to 3' और डीएनए पॉलीमरेज इसी तरह से अटैच होना है। लेकिन ये वाला जो प्राइमर है अगर हम इसको ऐसे देंगे, जीसीटीए के फॉर्म में नहीं देंगे, उसको भी हमें 5' to 3' की फॉर्म में ही देना है, तो हमने इसको रिवर्स कर दिया है। जी ए हमको इसको इस साइड से स्टार्ट करके नहीं देना है, यहां से स्टार्ट नहीं करना है, इस तरफ से स्टार्ट करना है। तो मैं उसको मैंने नीचे लिख दिया है, देखो उसको इस सारे सीक्वेंस को मैंने एग्जैक्टली रिवर्स करके लिख दिया है, जी ए टी जी टी ए सी ए टी जी ए टी सी जी ए टी सी जी, क्योंकि कंपनी हमेशा अगर आपने उसको इस फॉर्म में दे दिया है, अगर आपने ये सीक्वेंस दे दिया ना एग्जैक्टली उसको, तो वो क्या करती है बाय डिफॉल्ट कंपनी को भी सिंथेसिस कंपनी के लिए मानती है कि ये वाला एंड फिर आपका 5' एंड है, जबकि ये वाला हमारा 3' एंड है, तो हमें उसको इस फॉर्म में देना है, ये वाला 5' एंड उसको बना कर देना है कंपनी को हमें, ठीक है। उसके बाद अब हम चलते हैं कि जो टूल्स हम लोग यूज करते हैं प्राइमर डिजाइनिंग के लिए। अब यहाँ पे जो टूल मैंने गूगल पे पहले खोला हुआ है कि प्राइमर ब्लास्ट एक टूल है, प्राइमर ब्लास्ट को जब हम ओपन करेंगे तो उसमें क्या होगा, अब देखिए ये कुछ चीज़ें हमें इसकी फिल करनी है, उसके बाद हमें बस गेट रिजल्ट पे करना है। यहाँ पे जो फिल द ब्लैंक है इसमें आपको या तो एक्सेशन नंबर डालना है या फास्टा सीक्वेंस डालना है, जो आप जिस भी जीन का आप जिस भी जीन से आप अपना प्राइमर बनाना चाहते हैं, तो या फिर आप उसकी फास्टा फाइल भी अपलोड कर सकते हैं। तो आप कंसिडर कीजिए, एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, पहले हम एक किसी भी जीन का सीक्वेंस निकालते चलते हैं, NCBI पे चलते हैं, NCBI उसमें हम जीन पे सेलेक्ट करते हैं, जीन, और ये आपका ये हम लोग मान के चलते हैं एल्बुमिन, ये भी सर्च हो रहा है, ये सर्च होने के बाद हम यहां से होमो सेपियन सेलेक्ट करेंगे, और ये वाला जो जीन है इस वाले जीन को हमने, ये खुल गया। अब ये जो जितनी भी चीजें इसमें दिखाई दे रही हैं, ये आपको देखो, ये दिस इज द इम्पोर्टेंट थिंग टू बी नोटेड, ये इसका जो एक्सॉन काउंट है दिस इज 15, और अगर ये जो अब आपका डायग्राम पे शो करते हैं तो ये भी अगर आप इसमें काउंट करेंगे तो ये भी 15 है। एक्चुअली दीज द ग्रीन डॉट्स आर शोइंग नंबर ऑफ एक्सॉन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15। अब अगर इसमें किसी भी आप एक्सॉन के पास, एक्सॉन पे अगर आप जूम करेंगे, ये अगर आपने जूम कर दिया, जूम ऑन रेंज, तो ये आपका जूम ऑन रेंज करके ऐसे ऐसे शो करेगा। अब मान लीजिए इस एग्जॉन के लिए आपको यू नीड टू क्रिएट अ प्राइमर, तो अब एग्जैक्ट प्राइमर जो आपका सीक्वेंस है वो यहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, बट आपका जो प्राइमर सीक्वेंस शुरू करना है आपको वो उसके करीब एटलीस्ट 30-40 बेस पे पहले से शुरू करना पड़ेगा, ताकि टू मिनिमाइज द एरर ऑफ इन मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। तो अब थोड़ा सा पहले यहाँ से ले लीजिए और थोड़ा सा बाद में उसका यहां से ले लीजिए, और उसको आपको कंट्रोल दबा कर रखना पड़ेगा, ठीक है। अब इसका आप प्राइमर ब्लास्ट कर दीजिए, अब बाकी सब चीजें आप इसमें कुछ नहीं छेड़ना, क्योंकि आपने वहां से ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में आपने सब कंट्रोल करके सेलेक्ट कर लिया है, तो आपको ये सब चीजें कोई नहीं छेड़नी है, ये सब चीजें दे विल बी ऑटोमेटिकली पॉप्ड अप वंस यू सेलेक्टेड द
डिजायर्ड पैरामीटर्स देयर। बाकी अगर आप कुछ चेंज करना चाहें तो चेंज फिर भी कर सकते हैं। ये आपका दिखा रहा है पीसीआर प्रोडक्ट का साइज आपको कितना रखना है कि आपको 70 मिनिमम है और मैक्सिमम 247 है। नंबर ऑफ प्राइमर्स आप कितने चाहते हैं, अगर आप इसको 20 कर देंगे तो आपको नंबर ऑफ प्राइमर्स 20 मिलेंगे। अब आपका एनिलिंग टेम्परेचर देखना चाह रहा है कि आप एनिलिंग टेम्परेचर कितना रखना चाहते हैं, जो मिनिमम है वो 57 रखना चाहते हैं और मैक्सिमम 63, और ऑप्टिमम जो है जो मतलब एवरेज है टेम्परेचर वो 60, और मैक्सिमम टेम्परेचर डिफरेंस जो दोनों प्राइमर्स के बीच का है वो आप 3 रखना चाहते हैं। ठीक है, इस तरह से बाकी सब चीज़ें आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी ये डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस आते हैं, ये बाकी आप डिफ़ॉल्ट में ही नॉर्मली यूज़ किए जाते हैं। तो अब इसके बाद आपको यहाँ पर गेट प्राइमर करना है। अब देखिए ये रिजल्ट आ गया है। ये रिजल्ट में इसमें देखो हमने 20 पेयर प्राइमर के पेयर सेलेक्ट किए थे, तो ये अभी 6 दिखा रहा है और अभी डाउनलोड और अभी रिजल्ट खुल रहा है नीचे। ये देखिए ये वाला एरिया तो आपका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन शो कर रहा है इसमें कि आपके प्राइमर कहाँ से शुरू हो रहे हैं और कहाँ पे ख़त्म हो रहे हैं। सारे प्राइमर्स 6 प्राइमर्स हैं, 6 एक्चुअली 20 प्राइमर्स उसको मिले ही नहीं होंगे जिस हिसाब से हमने जो पैरामीटर्स उसमें डाले हैं उसको 6 ही मिले होंगे डेटाबेस में, तो इसलिए उसने 6 ही शो करे हैं। अब देख लीजिए पहला प्राइमर क्या है। पहला प्राइमर में साइड डिटेल्स दी हुई है कि ये आपका प्राइमर है, ये फॉरवर्ड प्राइमर है, ये प्लस स्टैंड है, इसकी लेंथ 24 है, स्टार्ट यहाँ से हो रहा है, स्टॉप यहाँ से हो रहा है, इसका टीएम इतना है, जीसी कंटेंट इतना है, सेल्फ कॉम्प्लीमेंटरिटी इतनी है, सेल्फ 3 प्राइम कॉम्प्लीमेंटरिटी इतनी है। इसका मतलब क्या है कि ये जो एक नंबर है ये शो कर रहा है कि आपस में अपने आप से बाइंड करने की प्रोबेबिलिटी इसकी कितनी है। फॉरवर्ड प्राइमर में क्या हो सकता है, फॉरवर्ड प्राइमर अपने आप से तो बाइंड कर सकता है ना, जो हेयर पिन लूप स्ट्रक्चर बन जाता है। मान लीजिए कंसिडर कीजिए ये आपका फॉरवर्ड प्राइमर था, ठीक है। अब ये भी तो हो सकता है ना, ये जो सीक्वेंस है इसके ये आपस में ऐसे बर्न करके ऐसे फोल्ड हो जाए, ये सेल्फ कॉम्प्लीमेंटरिटी है, सेल्फ 3 प्राइम कॉम्प्लीमेंटरिटी, ठीक है। उसके बाद दूसरा रिवर्स प्राइमर भी ऐसे शो कर रहा है, उसका सीक्वेंस दिया है, माइनस स्टैंड है, लेंथ 20 है, ये स्टार्ट टीएम इतना है, जीसी कंटेंट 45 है, उसके बाद प्रोडक्ट लेंथ आपकी 208 है। अब इसमें से आप कोई भी प्राइमर यूज कर सकते हैं, बट जनरली हम लोग जो पहला प्राइमर आता है वही यूज करते हैं, बट हम उसमें अपनी कंडीशन के हिसाब से देख सकते हैं कि आपका जीसी कंटेंट आप कितना रखना चाहते हैं। मान लीजिए आप देख लीजिए इसमें किसी भी सीक्वेंस में जीसी कंटेंट आपका हम सब में जो है 30, 36, 32 ऑन एन एवरेज 36 की रेंज में ही है, तो अब आपको यही लेना पड़ेगा। सो दिस इज हाउ वी डिजाइन प्राइमर्स ऑन विद द हेल्प ऑफ सॉफ्टवेयर प्राइमर ब्लास्ट। एक और सॉफ्टवेयर है इसका प्राइमर 3, उसका डेमो भी मैं अगली वीडियो में दूंगा। फिलहाल के लिए अभी मैं इतना यहीं पे स्टॉप कर रहा हूँ कि प्राइमर डिजाइनिंग हम लोग कैसे करते हैं। आई हैव कवर्ड द थ्योरी ऑफ प्राइमर डिजाइनिंग एंड द प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हाउ वी विल एक्चुअली डिजाइन द प्राइमर विद द हेल्प ऑफ ऑनलाइन टूल्स, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में आई विल बी डिस्क्राइबिंग अनदर सॉफ्टवेयर एंड टर्म कॉल्ड एज प्राइमर डाइमर। प्राइमर डाइमर क्या होती है, उसका जब आप पीसीआर चलाने के बाद उसको जब हम जेल में उसका रिजल्ट देखते हैं तो वो कैसे दिखते हैं।